अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब। आज हम बात करेंगे हमदर्द का बहुत ही अच्छा फार्मूला डायकूज़ा। बहुत अच्छी चीज़ है खांसी के लिए। ज़ुकाम, नज़ला ज़ुकाम, सीने में जलन, सीने में इन्फेक्शन, खुश्क खांसी, बगलमी खांसी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये इसका व्यू करवा देता हूँ आपको अच्छी तरीके से। देख लें डायकूज़ा किसी भी पंसार स्टोर से मिल जाएगी आपको। अगर इसकी कीमत में अगर बात करें तो ये 200 रुपये का मिल जाएगी। 200 रुपये इसकी कीमत है। बहुत अच्छी चीज़ है।